छींक सभी लोगों को आती है। अगर आपको एक या दो छींक आती हैं तो यह सामान्य मानी जाती हैं, लेकिन अगर बार बार छींक आने लगे तो यह परेशानी बन जाती है। आयुर्वेद के अनुसार छींक के द्वारा नाक व गले के अंदर से दूषित पदार्थ बाहर निकलता है। यह शरीर को एलर्जी से बचाने की स्वाभाविक प्रक्रिया है, लेकिन अगर किसी व्यक्ति को बहुत जल्दी जल्दी छींक आती है तो यह व्यक्ति की रोग प्रतिरोधक क्षमता में कमी को दर्शाता है। इसीलिए आप छींक से जुड़ी सभी जानकारी जान लें, ताकि ऐसी परेशानी आने पर आप घरेलू उपचार अपने आप कर सकें। तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को ऑन कर लीजिए। 1 चम्मच अदरक का रस लें, इसमें आधा चम्मच गुड़ मिलाकर दिन में 2 बार खाएं। यह छींक की समस्या में राहत दिलाता है। लगातार छींक आने पर थोड़ी सी हींग लें, इसकी गंध को सूंघें। 1 गिलास गर्म पानी में आधा चम्मच शहद, आधा चम्मच दालचीनी पाउडर मिलाकर पिएं। यह छींक से आराम दिलाता है। उबलते हुए पानी में पुदीने के तेल की कुछ बूंदें डालें, इसकी भाप लें। 1 गिलास पानी में आधा चम्मच अजवाइन डालकर उबालें। गुनगुना होने पर छान लें, इसमें शहद मिलाकर पिएं। 10 ग्राम अजवाइन, 40 ग्राम पुराने गुड़ को 450 मिलीलीटर पानी में उबालें। जब आधा पानी रह जाए तो पानी को ठंडा होने पर पी लें। इसके बाद हवा रहित स्थान पर आराम करें। मुलट्ठी के चूर्ण को पानी में उबालकर काढ़ा बना लें, इसकी भांप लें। सरसों का तेल नाक में 2-3 बूंदें डालें, तेल को ऊपर की तरफ खींचें, इससे छींक आनी बंद हो जाती है। सौंफ डालकर चाय बनाएं और सेवन करें। 1 कप पानी में 1 चम्मच सौंफ डालकर उबालें और गरम गरम पिएं। तो ये थे बार बार छींक आने की समस्या से राहत पाने के लिए कुछ घरेलू उपचार। तो आज के लिए इतना ही, अगले हफ्ते फिर मिलेंगे आयुर्वेदिक संडे।